हेलो दोस्तों कैसे हैं आप मैं आपका दोस्त जितेंद्र धड़ोकिया आपका इस चैनल पे स्वागत करता हूं दोस्तों आज कल हम साइबर सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं जैसा कि आप जानते हैं कि आ, अभी सब कुछ ऑनलाइन हो गया है ऑनलाइन क्लासेस ऑनलाइन एग्ज़ाम ऑनलाइन पढ़ना ऑनलाइन मीटिंग जो भी कुछ करना है वो ऑनलाइन होता रहता है तो ऑनलाइन में कई बार जो भी उसकी ऐप है ऑनलाइन की जूम है गूगल है डीओ है जियो है जो भी है वो वो आपने देखा होगा कि उसकी स्क्रीन शेयरिंग होती रहती हैं तो स्क्रीन शेयरिंग या फिर कास्ट स्क्रीन ये दोनों चीज़ें हमें अब सीख लेनी चाहिए जान लेनी चाहिए तो आज हम बात करेंगे हमें कई स्मार्ट टीवी में भी देखा होगा आपने कि आपका जो मोबाइल है वो टीवी के साथ जुड़ जाता है और आपके मोबाइल में जो कुछ हो रहा है वो टीवी पे हो रहा है ऐसे ही जैसे स्क्रीन शेयरिंग में आपने कई मीटिंगों में देखा होगा कि आपके मोबाइल के साथ किसी की स्क्रीन शेयरिंग हो रही है तो उसके मोबाइल में जो कुछ भी हो रहा है वो आपके मोबाइल में आ जाता है पर क्या आपने उसको सिक्योरिटी के तौर पे कभी देखा है सोचा है इसके बारे में अगर आपका मोबाइल है उसकी आपकी परमिशन के बगैर किसी ने स्क्रीन को हैक कर लिया किसी ने आपकी स्क्रीन को अपने मोबाइल के अंदर ले लिया तो क्या हो सकता है आप जो अपने मोबाइल में कर रहे हो स्क्रीन के ऊपर वो सब उनके मोबाइल में दिखेगा आपके सब कॉन्टैक्ट्स आपके पासवर्ड आपके फेसबुक व्हाट्सअप आपके फ्रेंड आपके चैट सब भी और हमें इससे सावधान रहने की ज़रूरत है अगर ये सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी फिर नहीं कहना कि के साहब आपने बताया नहीं तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमारी जो स्क्रीन है वो कोई भी अगर चाहे और अपने मोबाइल में लेने की तो पहले नोटिफिकेशन आएगा परमिशन आएगी ऐसी सिक्योरिटी हमारे मोबाइल के अंदर है ही पर हमें पता नहीं हमने कभी सोचा नहीं हम कभी सोचते भी नहीं क्योंकि जब तक कोई दुर्घटना नहीं होती है तब तक हम सावधानी के बारे में सोचते नहीं हैं तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले सेटिंग में जाना है सेटिंग जहाँ कहीं भी है आपको आपका मोबाइल का मालूम होगा कि आप मेन मेनू से भी जा सकते हैं और ऊपर शॉर्टकट में भी जो दिया है उसमें जा सकते हैं उसके बाद आपको जाना है गूगल में जो आपके मोबाइल मेन मोबाइल में होगा तो उसके बाद है गूगल गूगल में जाएंगे तो उसके बाद आता है गूगल में जाने के बाद डिवाइस का कनेक्शन हम अपने डिवाइस का कनेक्शन कहाँ कहाँ किसी तरह से कर सकते हैं उसमें आता है कास्ट मीडिया कंट्रोल हमारे जो मीडिया का कंट्रोल है कास्ट है हमारा कैमरा है वो हम अलाउ तो सबको कर देते हैं पर उसका आ, कंट्रोल किसके हाथ में होगा तो ये डिफ़ॉल्ट अगर ऑफ़ है तो आप उसको ऑन कर देना है इससे क्या होगा कि आपका जो कंट्रोल मीडिया फ्रॉम कास्ट डिवाइस थ्रू नोटिफिकेशन अब आपको कोई आपके मोबाइल के अंदर आपके मोबाइल की स्क्रीन को कोई चाहेगा तो पहले उसको परमिशन लेनी पड़ेगी अगर परमिशन आप हाँ देंगे तो ही आपकी जो स्क्रीन है वो उनके साथ कास्ट होगी तो दोस्तों ये कास्ट मीडिया कंट्रोल जो है वो ऑन रखना है ये सेटिंग से हमारे मोबाइल को सिक्योरिटी मिलती है कोई टीवी के अंदर या फिर कोई और मोबाइल के अंदर हमारी स्क्रीन को ले नहीं सकता और इसकी वजह से हम बहुत सारे फ्रॉड और बहुत सारी जो गलतियां हैं उसको सुधार सकते हैं उसको देख सकते हैं वरना ऐसा होगा कि हमारा व्हाट्सअप हमारा फेसबुक हमारा पासवर्ड यूज़र कोई भी है अगर बैंक अकाउंट भी आप खोलते हैं तो कोई देख लेगा तो इससे बचने के लिए ये कास्ट मीडिया कंट्रोल का ये जो है वो हमें ऑन रखना है अगर डिफ़ॉल्ट ऑफ है तो आप उसको ऑन कर दीजिए ये सिक्योरिटी आपको बहुत सारे फ्रॉड से बचाएगी थैंक यू दोस्तों मेरे साथ जुड़ने के लिए और ऐसी ही अब सिक्योरिटी की बारे में बात चली है तो बहुत सारी सिक्योरिटी जो हैं वो मैं देख रहा हूं और देख के आपके साथ शेयर कर रहा हूं दो सिक्योरिटी के बारे में हमारे जो मोबाइल के डेटा है वो हम कैसे सिक्योर कर सकते हैं हालांकि ये लोग चुपके से ले लेते हैं और आपको कई अनजाने फोन आते रहते हैं आपको ये करना है वो करना है लोन के बारे में या फिर पॉलिसी के बारे में तो वो डेटा चोरी करके वो लोग करते रहते हैं तो वो आपके मोबाइल का डेटा सिक्योर कैसे करना है उसके बारे में एक वीडियो बना के छोड़ा है वो आप देख लीजिएगा और एक वीडियो मैंने बनाया है कि आपके व्हाट्सअप में या फेसबुक में बहुत सारी लिंक आती रहती हैं कि आप इस लिंक को छूिए इस लिंक को कीजिए या फिर गूगल या जूम मीटिंग की भी लिंक आती रहती है कि आप ये सेमिनार में ये वर्कशॉप में जुड़ने के लिए लिंक को टच कीजिए या फिर बहुत सारे ऐसे भी आते रहते हैं कि जिसमें बोलते हैं कि आ, फला भाई ने आपके लिए ये गिफ्ट भेजा है उपहार भेजा है आप लिंक को क्लिक कर दीजिए तो ऐसी लिंक से हमें कैसे बचना है उसके बारे में भी एक वीडियो बना के छोड़ा है तो आप उसको भी ज़रा देख लीजिएगा और मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपको ऐसे ही नोटिफिकेशन चाहिए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल का नोटिफिकेशन दबा दीजिए थैंक यू दोस्तों